कहीं भी कभी भी अचानक से पेट गोली कर रहा है, ये भूख है या पेट का हिडन अलार्म सिस्टम? सबसे ऑकवर्ड मोमेंट जब साइलेंस हो और पेट अपना पॉडकास्ट स्टार्ट कर दे। एक्चुअली जब स्टमक खाली होता है, बॉडी एक सीक्रेट प्रोसेस स्टार्ट करती है जिसे बोल सकते हो ऑटो क्लीन मोड। स्टमक और इंटेस्टाइन्स अंदर से स्क्वीज होते हैं ताकि बचा हुआ फूड, लिक्विड और गैस आगे मूव हो जाए, जैसे पाइप की सफाई। शॉक वाली बात, ये आवाज कभी कभी पेट भरा होने पर भी आती है, क्योंकि डाइजेशन मशीन कभी फुली बंद नहीं होती। पेट की ग्रोलिंग साउंड का साइंटिफिक नाम क्या है? सोचो और गेस करो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।